बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो आप लोग बताना कमेंट्स में। और हमारे ट्रैवल कपकेक्स पे स्वागत है आपका। और मैं हूँ देवाशीष और ये है उपवन। हम काफी टाइम से अगेन मोहम्मद अली मिर्जा की वीडियो बनाते आ रहे और काफी अच्छा लग रहा है। और वो है इस्लाम स्कॉलर और नॉलेजेबल पर्सन और दुनिया में आजकल उनकी वीडियोस काफ़ी देखी जा रही है और उनकी चीज़ों को उनकी जो भी उनकी बातें हैं जो उनकी नॉलेज है उनको एक्सेप्ट किया जा रहा है और काफ़ी अच्छा लगता है। हमें भी एज ए नॉन मुस्लिम पॉजिटिविटी आती है जो कभी पहले शायद आई नहीं थी मुझे तो ऐसा ही लगता है। पर अभी आई थिंक ये सारी वीडियोज़ देख के खुशी मिलती है नो? ऐसा नहीं लगता कि कोई जबरदस्ती सुना रहा है जबरदस्ती कर रहा है नो? एक सोलफुल बोलते हैं ना कि दिल की बात है तो ऐसी फीलिंग आती है। कनेक्शन बहुत अच्छा रहता है तो अच्छा लगता है। ठीक है आज भी हम वीडियो लाए कि अल्लाह की तौहीद। तौहीद का मतलब है वननेस और इन ऑलमाइटी मतलब एकता बोलते हैं ना कि सब एक है तो उस पर बिलीव करते हैं अल्लाह। तो ठीक है हम चलते हैं वीडियो की तरफ है ना। قل من يرزقكم من السماء والارض اے نبی ان سے پوچھئے بھلا بتاؤ تو کون ہے جو رزق دیتا ہے تمہیں آسمان سے اور زمین سے، آسمان سے پانی برسا کر اور اس کے ذریعے زمین سے کھیتی اگا کر۔ یہ اس زمانے میں بھی لوگوں کو پتا تھا کہ یہ کوئی بزرگ بابا نہیں بارش برسا سکتا۔ آج بھی لوگوں کو پتا ہے کوئی نہیں برسا۔ دیکھیں جب بارش نہیں ہوتی سارے بابے فیل ہو جاتے ہیں۔ ہاں ڈیم خالی ہو جاتے ہیں بابے فیل ہو جاتے ہیں۔ وہ اللہ کی مرضی، بارش دے نہ یا دے۔ اَمَّنْ يَمْلِكُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ بھلا بتاؤ کہ کون ہے مالک ہے جو کان اور آنکھوں کا۔ اللہ نے کان بھی بنائے آنکھیں بھی بنائی، کوئی اور مالک ہو ہی نہیں سکتا۔ اچھا مجھے بتائیں یہ بزرگ جب ڈھورے ہوتے ہیں وہ بھی ڈیوائسز لگواتے ہیں، ہاں ان کی آنکھیں جب کمزور ہوتی ہیں کیا انہوں نے اینکیں نہیں لگائی ہوئی؟ جتنے یہ غوث وقت ہے نا اس وقت سب کی اینکیں لگی ہوئی ہیں۔ ہاں الیاس قادری صاحب بھی جب انہوں نے کچھ پڑھنا ہوتا ہے نا وہ کہتے ہیں مجدد بھی ہیں غوث وقت بھی ہیں اس وقت بریلویوں کے، اینک لگاتے ہیں۔ کیوں لگاتے ہو اینک؟ تم تو دلوں کے بھی چھپے ہوئے راز جانتے ہو، سامنے چیز آئی ہوئی بھی پڑھ سکتے۔ ابھی تو انجینئر صاحب نے اپنا فارمولا نہیں رکھا میکینیکل انجینئرنگ کا، مشین ڈیزائن کا۔ تم جو اردو میں لکھی ہوئی باتیں ہیں وہ بھی انگریز کی بنائی ہوئی اینک کے بغیر نہیں پڑھ سکتے۔ ہمیں تو کل تک کہتے تھے جی اگر انگریز ہوا میں اڑ سکتا ہے تو بابا کیوں نہیں اڑ سکتا؟ انگریز نے اڑ کے دستا ہے جہاز بہ کے، بابا بھی اڑ کے دسے مان لو مانگے۔ تو انگریزوں کی بنائی ہوئی اینکیں لگا کے تم لوگ وہ چیزیں پڑھتے ہو تو ظاہر ہے تم تو مالک نہیں ہو ان آنکھوں کے۔ آج تک کسی بزرگ نے اپنی آنکھیں کمزور ہونے سے روکی ہیں؟ کوئی شخص اپنے بڑھاپے کو ٹال سکتا ہے؟ کوئی پیغمبر بھی نہیں ٹال سکتا اپنے بڑھاپے کو۔ بال سفید ہوئے تو ہو گئے، نظر کمزور ہوئی ہے تو ہو گئی ہے۔ تو یہ چیز ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ پوچھ ان سے اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کون مالک ہے کان کا اور آنکھوں کا۔ وَمَن يُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيِّتِ اور کون ہے جو مردے میں سے زندہ کو نکالتا ہے؟ بظاہر زمین مردہ ہوتی ہے اس میں سے زندہ کھیتی نکلتی ہے، بظاہر انڈا ہماری کامن آبزرویشن کے اعتبار سے مردہ ہوتا ہے اس میں سے چوزا نکلتا ہے، ویسے تو وہ مردہ نہیں ہے لیکن قرآن چونکہ لٹریچر کی زبان میں کامن آبزرویشن پہ بات کر رہا ہے اس اعتبار سے تو وہ بظاہر ہل جل نہیں رہا، ایک بیج اس کے اندر زندگی ہے لیکن بظاہر مردہ ہے، اس میں سے 6 ارب گنا بڑا درخت نکلتا ہے۔ وَيُخْرِجُ الْمَيِّتَ مِنَ الْحَيِّ اور مردہ کو نکالتا ہے زندہ سے، زندہ میں سے مردہ بھی نکلتا ہے۔ یعنی مرغی انڈا دیتی ہے، بظاہر یہ بات ہو رہی ہے، میں سائنٹیفک لینگویج میں بات نہیں کر رہا لٹریچر کی زبان میں بات کر رہا ہوں، زندہ درخت میں سے اور وہ بھی زندگی۔ اب سائنس ہمیں بتا رہی ہے، قرآن تو پہلے ہی کہہ رہا تھا کہ درخت زندہ ہے کھیتیاں زندہ ہیں، لیکن اب ہمیں سائنس بتا رہی ہے ان کی فیلنگز ہیں، باقاعدہ یہ خوش بھی ہوتی ہیں ناراض بھی ہوتی ہیں، پھول مرجھا بھی جاتے ہیں
इनके ऊपर भी कैफियत तारी होती है। तो आप देखें उसी में से वो बीज निकलता है, वो बीज आप बोते हैं, एक और दरख्त निकल आता है, एक और खेती निकल आती है। वमई युदब्बिरुल अम्र, और कौन है जो सारे कामों की तदबीर फरमाता है? जाहिर है जी, बुजुर्गों को तो पता ही नहीं, और जिन बुजुर्गों को सूरज के साइज का ही नहीं पता वो सूरज को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, और सूरजों की तादाद भी नहीं पता, उन बेचारों ने यही सूरज देखा हुआ है। ये तो साइंस बता रही है ना, सिर्फ मिल्की वे गैलेक्सी में तीन जो है वो 300 अरब सूरज है एक गैलेक्सी के अंदर, और इस तरह की 250 अरब गैलेक्सीज और हैं। बुजुर्गों को तो पता ही नहीं था, आप लाख कहते रहेंगे वो शाह शम्स तबरेज ने बोटी पुन ली सी ना। दादा करो कहानियां इनकी सुने। फसयकुलून अल्लाह, तो ये अनकरीब कहेंगे अल्लाह ही करता है। ये देखो मुशरकीन अरब भी बुतों को साथ शरीक ठहराते हुए भी कहते थे नहीं ऐ काम नहीं बुत कर सकते, ये वड्डा ही अल्लाह करता है। और यहां कह रहे बुजुर्गों की ड्यूटियां लगी हुई है, अंदाजा करें। फकुल अफला तत्तकून, तो नबी से फरमाओ कि क्या तुम डरते नहीं हो इस शिर्क के काम से। अंदाजा करें मुशरकीन अरब अल्लाह को मानते थे लेकिन उसके साथ शरीक ठहराते थे। हमें बताया गया है कि जी ये कुरान काफरों के बारे में नाजिल हुआ है जो अल्लाह को नहीं मानते थे, ताकि आपका ख्याल ही इस तरफ ना जाए कि आपके बाबों के बारे में भी उनके मानने वालों ने वो कीदे रखे हुए हैं जो मुशरकीन अरब ने अपने उन बुतों के साथ रखे थे, सवाए एक फर्क है कि वो उन्हें छोटा आलिहा कहते थे। ये आलिहा नहीं कहते, अल्लाह के बंदे कहते हैं, अदरवाइज बाकी सारी चीजें वही हैं। अल्लाह के नेक बंदों के नाम के ऊपर, फरिश्तों के नामों के ऊपर उन्होंने बुत खड़े किए हुए थे। काम आगे ये वही कर रहे हैं, लेकिन वो एक फर्क जो है ना वो उसको इतना उजागर करते हैं कि नहीं जी वो तो उनको छोटा माबूद मानते थे, हम अपने इन बुजुर्गों को माबूद नहीं मानते। तो इसका जवाब फिर मैंने दिया था सूरतुल मायदा की आयत नंबर 75 में, अल्लाह ताला ने जीसस क्राइस्ट ईसा ने मरियम उनकी मां की मिसाल दे के कहा है क्या ऐसी हस्तियों को पूजते हो जो ना तुम्हारे नुकसान के मालिक हैं ना नफे के। अगर ईसा और उनकी मां किसी के नफे नुकसान के मालिक नहीं है, अब तो बात पीछे रह गई कि क्रिश्चियन जो है वो माबूद समझ के करते हैं और हम बुजुर्गों को माबूद नहीं मानते, ये तो बात पीछे रह गई। अल्लाह ने कहा ईसा उनकी मां तुम्हारे नफा नुकसान के मालिक ही नहीं है। अगली गल मुक गई, वो तो पीछे रह गई, वो पुरानी गल हो गई, पुराने बाबे पुराने बहाने तुम्हारे नसने दे। अगली गल पढ़ो, ईसा और उनकी मां तुम्हारे नफे नुकसान के मालिक नहीं है। इस पर मैंने कहा था कि अगर ईसा इब्ने मरियम तुम्हारे नफे नुकसान के मालिक नहीं तो तुम्हारे बाबे तो शाही कोई नहीं, ईसा के जैसा है ही कोई नहीं, अब्दुल कादर जिलानी तो शाही कोई नहीं, हां मरियम के जैसा है ही कोई नहीं, राबिया बसरिया थे शाही कोई नहीं। तो वो आगे नहीं पढ़ते, कहते पीछे पढ़ो वो इबादत करते थे, सरकार मान लिया, आगे पढ़ो कि इबादत करते थे या नहीं करते थे। अल्लाह ने कहा नफा नुकसान के मालिक नहीं है, वो अल्लाह ही है। इसका मतलब यह है कि जिसको तुम नफा नुकसान का मालिक समझते हो गोया तुम उसे खुदा माने हुए हो, भले तुम कहते रहो कि हम अल्लाह का बंदा मान रहे हैं, अल्लाह नहीं मानता इस बात को। इसके सबूत में सूरह नमल की आयत नंबर 62 है, अम्मन युजीबुल मुत्तर इदा दा व यक्शिफुस्सु व यजअलुकुम खुलफाल अर्द इलाहुम मा अल्लाह, भला बताओ तो कौन है जो मुसीबत और परेशानी में घिरे हुए शख्स की फरियाद को सुनता है और उससे उसकी तकलीफ को दूर कर देता है और तुम्हें जमीन पर अगलों का खलीफा करता है। अइलाहुम मा अल्लाह, क्या अल्लाह के साथ कोई और माबूद भी है जिसकी ये क्वालिटी हो? अलीलम मा तज़क्करो, बहुत ही कम नसीहत हासिल करते। इस आयत में सूरतुन नमल की आयत नंबर 62 पारा नंबर 20 के पहले सफे पे अल्लाह ताला ने वाज़े कह दिया कि जिसके बारे में तुम्हारा यह अकीदा ना कि तुम्हें मुसीबत और परेशानी में तुम्हारी तकलीफ दूर कर सकता है, दुआ में तुम उसे पुकारो गोया तुमने उसे खुदा मान लिया। वो अगले दिन वो पापा जानी कह रहे थे कि डिस्प्रीन की गोली अगर मुश्किल कुछ आए तो शेख अब्दुल कादर जलानी नहीं। सरकार डिस्प्रीन की गोली जब हम खाते हैं तो सर दर्द दूर होता है, अब्दुल कादर जलानी नु चट के भी वेख लो तो सर दर्द नहीं दूर होना, हाँ जहन में रखिएगा। अगर कोई नहीं मानता मैं थोड़ी और वर्स्ट मिसाल देता हूं, इन्हीं का जब पेशाब बंद हुआ था तो आगा खान में इनका ऑपरेशन हुआ था तो अब्दुल कादर जिलानी के मजार पे उठा के ले जाते ना, हाँ वो डॉक्टरों ने ही आपकी हेल्प करनी है जब पेशाब बंद होता है। इवन अब्दुल कादर जिलानी का भी पेशाब बंद होना वो भी डॉक्टर ही इलाज करेगा, खुद कोई अपना इलाज नहीं कर सकता, सीधी सी बात है। तो मिसालें ही देते, जारी इस बाब
अद्वियात, ये अल्लाह ताला ने इनके साथ चीजें जोड़ी हुई है। तो मैंने इनको अगली मिसाल दी है कि व्हेल मछली 1.5 घंटे तक अपना सांस रोक सकती है। ले आओ सारे बाबे, 1.5 घंटे ऐसे समुद्र ही सुटांगे उन्होंने। जाहिर है ये कहते हैं ना कि बुजुर्गाने दीन जो है वो मतलब ये अंग्रेजों से भी बेहतर है, तो जानवरों से भी बेहतर होंगे। या मन लो कि तुम्हारे सारे बाबे व्हेल मछली, तू बदतर ने उड़ने का नहीं कह रहे, उड़ते नहीं सकते हो। चलो ऐसा रोकांगे ना, जान तो छूटे ना, 1.5 घंटे समुद्र ही सुटांगे, एडा वड्डा वट्टा बन के ताकि बाहर भी ना निकल सकन। 1.5 घंटे बाद कर लांगे, चलो 5 मिनट पहले मैं कर लांगा इंशाल्लाह। एहतियातन, जिसने जोर एहतियाती पढ़ देने ना है, मैं भी एहतियातन 5 मिनट पहले ये बार काट लवांगा। लेकिन कोई रोक के दसे मनो, कुछ भी नहीं हो सकता मेरे भाई, इस सब के सब झूठ है जो इन्होंने मशहूर किया। अल्लाह ताला फरमा रहा है, नबी इनसे फरमाओ तुम फिर भी डरते नहीं हो अपने इस शिरकी अकीदे से। फज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुमुल हक, तो ये है अल्लाह तुम्हारा हकीकी रब, जो अल हक है तुम्हारा पालने वाला। फमादा बाद अल हक इल्ला दलाल, तो बताओ हक के बाद गुमराही के सिवा क्या बचता है। यानी ये दो ही ऑप्शन हो सकते हैं, अगर अल्लाह हक है बाकी सब बातें हैं। फिर अल्लाह के मुकाबले पर अगर आ जाए, उसमें उन हस्तियों का कसूर नहीं है, ज़हन में रखिएगा। लेकिन मिसाल के लिए फिर अल्लाह ने कहा, अगर अल्लाह इरादा करे कि ईसा उसकी मां और सब लोगों को हलाक कर दे, अल्लाह को कोई पूछ नहीं सकता। सूरतुल मायदा आयत नंबर 17। अब कोई अल्लाह को यह समझाएगा कि अल्लाह ईसा का रगड़ा क्यों निकाला नाऊज़ु बिल्लाह इनकी नजर में? नहीं भाई, जब तौहीद इस्टैब्लिश करनी है तो वो हमारे उस्ताद मौलाना साख साहब कहते थे, और जब तौहीद बयान करांगे तो नबियों की गुस्ताखी आप ही हो जाएगी। ये हो नहीं सकता कि ऐसी तौहीद बयान करिए और गुस्ताखी ना होए, क्योंकि गुस्ताखी आप कह रहे हैं, वो गुस्ताखी है नहीं, है नबी नहीं से गुस्ताखी मानेंगे। अल्लाह ताला ने सूरह निसा में फरमाया, ईसा इब्ने मरियम कभी ये और महसूस नहीं करेंगे, और ना कोई मुकर्रम फरिश्ता कि उसे अल्लाह का बंदा कहा जाए। और फिर अल्लाह ने कंक्लूड किया है कि अगर कोई फरिश्ता या कोई पैगंबर इस चीज से शर्मिंदगी महसूस करे कि वो बंदा है हमारा, हम क्यामत के दिन बुला लेंगे, फेंकेंगे जहन्नम के अंदर समझाने के लिए। अल्लाह ताला तो बिल्कुल ना उसका कोई पैगंबर रिश्तेदार है, ना कोई फरिश्ता रिश्तेदार है, सबके सब उसके बंदे हैं। हाँ, अल्लाह अकबर। फअन्ना तुसरफून, तो फिर कहां रुख मोड़ के फिरे जा रहे हो? كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون, बिल्कुल इस तरीके से साबित हो चुकी है तुम्हारे रब की बात उन लोगों के ऊपर जो सरकशी के ऊपर उतरे हुए हैं कि वो कभी भी ईमान नहीं लेकर आएंगे। यानी अल्लाह ने उन पर मोर लगाई है बसबब इसके कि हक सामने आने के बावजूद उन्होंने हक मानने से इनकार किया। اللهم من احييته منا فاحيه على الاسلام ومن توفيته منا فتوفه على الايمان سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك وما علينا الا البلاغ المبين جزاكم الله خيرا। ये थी वीडियो मोहम्मद अली मिर्ज़ा की। तो ये जो बात कर रहे कि जो अल्लाह ने जो दुनिया बनाई है, जैसे कि आप एक सीड बोते हो तो उसमें से पौधा निकलता है, और आप देख सकते हो कितने सारे स्पीशीज है, एनिमल्स, बर्ड्स और मछलियों की, इतनी सारी चीज़ें आप सोच भी नहीं सकते कोई ह्यूमन बना सकता है। तो यही इनकी बातें है कि ये कनेक्ट कर रहे हैं बाबाओं के साथ, कि बाबाओं बोलते हैं कि हम ये कर देंगे, यहाँ पर ये हो जाएगा, तो वो बोलते हैं झाड़ फूक वाली बातें करते हैं, मंत्र फूकने वाली बातें करते हैं। हाँ, तो ये बोल रहे हैं कि अगर ऐसा है तो वो व्हेल के बारे में वो, हाँ तो ये, हाँ ये बहुत अच्छा एग्जांपल दिया कि वो 1.5 घंटे तक कुछ सांस रोक के रह सकती है। तो आप व्हेल, आप ऐसा करो कि आप उनको 5 मिनट में ही आप उनको खत्म कर सकते हो। बोलो कि पानी में जाके अंदर सिर्फ 5 मिनट अपनी सांस रोक के बताए, अगर इतना ही तुम्हारे अंदर वो है पावर है तो तुम्हारे अंदर अगर इतनी शक्तियाँ है तो तुम भी मतलब जी सकते हो, है ना? आपको तो अनंत पावर है कि आपको पानी में भी आप जी सकते हो, बाहर निकल के भी आप जी सकते हो। तो ये सारी चीज़ें वो एग्जांपल दे रहे हैं कि बाबाओं की बातों में ना आए वो, क्योंकि वो फेक है, सब कुछ झूठ है। वही बता रहे कब से, जो भी कोई मना करता है कि भाई मैं अल्लाह का बंदा नहीं हूँ,
तो मतलब जहन्नुम में ले जाते हैं और फेंक देते हैं। ये उन्होंने बताया कि आप जो भी इंसान है वो अल्लाह के बंदे ही है, जो भी वो मना करेगा उनके लिए सब एक ही रहेंगे, ना ही वो पैगंबर की सुनेंगे ना ही वो फरिश्तों की सुनेंगे, सबको जहन्नुम में डाल देंगे। तो अगर आप अल्लाह में मानते हैं तो आप अल्लाह के बंदे हैं, आपको मान के चलना पड़ेगा, आपको अल्लाह से ही दुआएं मांगनी होगी और अल्लाह ही आपका सब कुछ रहेगा। तो देयर इज़ ओनली वन गॉड, ये इससे प्रूव हो जाता है। तो ये थी हमारी वीडियो, और जो कुछ भी हमें शायद आगे पीछे हमें थोड़ा कुछ मतलब उर्दू की वजह से ना समझ में आए तो आप ज़रूर कमेंट्स करना, हमें थोड़ी चीज़ें और भी बताना तो हम ज़रूर आपको रिप्लाई करेंगे और हाँ जानने की कोशिश करेंगे और काफ़ी समझने अच्छा की कोशिश करेंगे और हमें भी कुछ और जानने मिलेगा। और ये सारी चीज़ें हमें अच्छा लगता है सुनना और एक कनेक्शन रहता है और मोहम्मद अली मिर्ज़ा से बहुत अच्छा कनेक्शन बन रहा है और अच्छा लग रहा है वीडियो बनाना। ठीक है, चलिए हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए लाइक सब्सक्राइब और शेयर करते रहना और कमेंट्स करते रहना। अच्छे अल्लाह हाफिज़, खुदा हाफिज़, शुक्र।